तो हाय यार, मैं हूं हुसैन अली खान। आप देख रहे हैं दाब्रो पोल्ट्री और आज है ये मेरे पोल्ट्री फार्मिंग का 35वां दिन। और मेरा इसका काफ़ी इंपॉर्टेंट दिन है क्योंकि आज इन लोगों का बॉडी वेट लेना था। लेकिन मैंने उसका बॉडी वेट नहीं लिया। तो सब कुछ जानने के लिए क्या क्या हुआ है, तो सब कुछ जानने के लिए यार वीडियो को पे अपना अपना एक लाइक कर दो और वीडियो को जो है शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहो। तो सबसे पहले इसमें एक मोर्टेलिटी हुई है जो कि पूरा रेड में हुई है। ये थोड़ा सा असाइटिस का सिंबल होता है। लेकिन असाइटिस इतना आसानी से हो नहीं सकता क्योंकि पूरा फार्म खुला हुआ है। लेकिन फिर भी इस बर्ड को कुछ तो प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से ये थोड़ा सा असाइटिस की तरफ केस जाता है, जिसकी वजह से इसकी मोर्टेलिटी हुई है। बाकी सब कुछ अभी ठीक है। इन लोगों का बॉडी वेट इसलिए नहीं लिया जा रहा है क्योंकि इन लोग काफ़ी कम है। तो इन लोगों का कुछ लिफ्टिंग विफ्टिंग भी हुई थी और काफ़ी कम भी है। इसकी वजह से इन लोगों का नॉर्मल जो बॉडी वेट जो गया है, जो पिछले टाइम में कुछ गया है, तो 2 kg प्लस में इन लोगों का बॉडी वेट मान लिया गया। लिया नहीं गया क्योंकि अभी कल से जो है कटर को देना चालू करूंगा। क्योंकि अभी कल जो है ना 65 का रेट आया था, दिवाली का दिन था, 65 का रेट आया। लेकिन आज जो है, आज का जो रेट आया है वो जो है गोरखपुर का रेट 75 रुपीज़ का आ गया। यानी कि 75, यानी कि मैं आराम से जो मेरा प्रॉफिट था, सॉरी लॉस था, जो 18,000 का हो रहा था, उसे मैं घटा के जो है करीब करीब 9,000 के आसपास ला सकता हूँ या फिर 9,000 से भी कम कर सकता हूं। जो कि मेरा लॉस 18,000 रुपये से भी ज़्यादा जा रहा था ये 75 का रेट आने की वजह से। और थोड़ा सा गुस्सा भी हूं। जो लोग मेरे डीलर थे, जिन लोगों से मैंने बात की, 100 जाके उधर काफ़ी दूर गया था उसके पास, करीब यहाँ पे किधर गया था, घक्सरा की तरफ घक्सरा गया था। तो वहाँ वाले ने भी कुछ, मैंने तो उसको सब कुछ बोला लेकिन उसने भी फीड नहीं भेजा। उसके बाद जिससे नॉर्मली पहले फीड ले रहा था उसने भी फीड नहीं भेजा। तो काफ़ी ज़्यादा वो था। मैंने इसको सोचा था कि 3 तारीख को बेचने के लिए, लेकिन प्रॉब्लम ये आ गई ना, मेरे पास इनका फीड, इनको खिलाने के लिए फीड बचा ना उनको खिलाने के लिए फीड बचा। क्योंकि सारे पैसे तो मैंने इनके मतलब इसके ऊपर, बड़े वाले बर्ड के ऊपर और छोटे वाले बर्ड के ऊपर पहले से ही लगा के रख दिया था। इसकी वजह से पैसे नहीं बचे, जिसकी वजह से मुझे क्या करना पड़ा, इन लोगों को सेल करना पड़ा। और सेल करने के बाद जो पैसे आए, सुबह में सेल किया, कैश में सेल किया, पैसे आए और सीधा जाके फीड लेके आया। तो मैं थैंक्स कहना चाहूँगा रत्नेश सर को, जिन्होंने ये सब मुझे सपोर्ट किया। और रत्नेश सर भी डीलर हैं, उनका भी नंबर कभी अगर आपको ज़रूरत पड़ेगा, देवरिया साइड के हैं, तो कभी ज़रूरत पड़ेगा तो मैं उनको दे दूँगा उनका नंबर, अगर आप लोगों को चाहिए रहेगा। लेकिन फिर भी सब कुछ ठीक रहा। तो इन लोगों में ऐसा कुछ मैनेजमेंट की बात नहीं है। लेकिन कुछ लोगों ने मुझे कमेंट किया कि आप अपने छोटे वाले बर्ड के बारे में भी बताइए, छोटे वाले बर्ड का कैसा मैनेजमेंट चल रहा है। तो चलते हैं अपने छोटे वाले बर्ड का क्या परफॉर्मेंस हुआ है। करीब आज उसका 14 नहीं 16-17 दिन होने वाला है। तो उसका क्या मैनेजमेंट हुआ है उसके बारे में भी देख लेता हूँ। कल किसी ने कमेंट में पूछा था, तो चलते हैं उसकी तरफ। तो ये रहे मेरे छोटे वाले बर्ड, जो कि अभी जो है आज इन लोगों का दिन जो हो गया है। पहले हफ्ते का शायद मैंने आप लोगों को दिखाया था 170.98 ग्राम बॉडी वेट आया था। उसके बाद अगर इन लोगों का दूसरा हफ्ता देखा जाए, पहले हफ्ते का बॉडी वेट तो ठीक था, लेकिन दूसरे हफ्ते का बॉडी वेट जो है लॉस में चला गया, मतलब 410 ही आए। क्योंकि इन लोगों को जितना फीड चाहिए रहता था उतना फीड दिया नहीं जाता था, कम करके फीड दिया जाता था ताकि थोड़ा फीड और पुश हो जाए और टाइम तक अपना हम लोग फीड चला सकें। तो इसकी वजह से फीड थोड़ा पुश करके दिया जाता था, जिसकी वजह से इन लोगों का बॉडी वेट लॉस हो गया। और एक कारण और था कि सारा ध्यान जो था वो बड़े वाले बर्ड की तरफ था, तो इन लोगों की तरफ उतना ध्यान भी नहीं गया, जिसकी वजह से भी बॉडी वेट लॉस हुआ। तो अभी जो है इन लोगों का मैनेजमेंट चेंज किया गया है। उसमें मैं आपको बता दूं, पहले हफ्ते में इन लोगों में सिर्फ 2 मोर्टेलिटी हुई थी। दूसरे हफ्ते में इन लोगों की मोर्टेलिटी हुई थी 5, तो टोटल 7 मोर्टेलिटी थी दूसरे हफ्ते तक। और 410.18 ग्राम इन लोगों बॉडी वेट आया था टोटल। और बॉडी वेट गेन की बात कर ली जाए तो 239.2 ग्राम इनका बॉडी वेट गेन था। तो अभी तीसरा वीक लगा है और तीसरे वीक में 5 मोर्टेलिटी हो चुकी है। वो थोड़ा सा इन लोगों में थोड़ा प्रॉब्लम आ गई थी फीड चेंज की वजह से, और थोड़ा सा जगह भी कम थी, इसकी वजह से थोड़ा प्रॉब्लम आ गई थी। लेकिन वो सब अभी कंट्रोल कर लिया गया है। आज इन लोगों में जेंटा का इंजेक्शन भी लगा दिया हूँ। और जेंटा का इंजेक्शन लगाते समय एक बर्ड जो है दब गया थोड़ा सा, क्योंकि जेंटा का इंजेक्शन लगाने के लिए सारे बर्ड को एक जगह पे करना पड़ता है, वो सब कुछ करना पड़ता है, तो वो थोड़ा सा दब के मर गया। और बाकी सब कुछ ठीक है। और मुझे लगता है कि जो भी मैं लॉस इधर से कर रहा हूँ वो शायद ये वाला जो बर्ड है वो कवर कर देगा इंशाल्लाह। मेरा जो भी लॉस रहेगा वो इंशाल्लाह ये वाले बर्ड से जो है मैं सारा लॉस कवर कर ले जाऊँगा।
तो इन लोगों का परफॉर्मेंस यही रहा है। पहले हफ्ते में 170 ग्राम, दूसरे हफ्ते में 210 ग्राम। और मैनेजमेंट में मैंने इन लोगों को क्या लिखा था, नोट जिप्रोमिन 5 डेज़, यानी कि इन लोगों को जिप्रोमिन 5 डेज़ देने के लिए मैंने लिखा था, जिसमें से हम लोग 15 और 16 दे चुके हैं। और आज जो है 15-16 दे चुके हैं, और क्या कहते हैं अभी जो है और भी देना है, मतलब आज तो अभी आज 28 कंप्लीट हुआ है, तो आज दे चुके हैं, कल देना है, उसके बाद 30, 31, यानी कि जो है 31 तारीख तक इन लोगों को लगातार जो है जिप्रोमिन दिया जाएगा। ये लगता है मैं पूरा जिप्रोमिन लिखना भूल गया यहाँ तक, क्योंकि ये सिर्फ 3 ही जगह लिखा हूँ। 3 डेज़ नहीं देंगे हम लोग, इसको देंगे 5 डेज़, यानी कि 2 जगह जिप्रोमिन मुझे और बढ़ाना पड़ेगा। तो वो सब जिप्रोमिन टोटल इन लोगों को 5 डेज़ दिया जाएगा। मुझे लगता है जिप्रोमिन अगर इन लोगों को 5 डेज़ दे दिया जाए, उसके बाद फीड भी इन लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं है, फुल फीडिंग किया जा रहा है। और सुबह शाम जो है, सुबह शाम में इन लोगों को जिप्रोमिन दिया जा रहा है, और सुबह में जो है इन लोगों को दिया जा रहा है PGCF गोल्ड। तो जो भी इन लोगों के अंदर का जो भी ग्रोथ है वो अच्छे से निकल के बाहर आएगी। और मुझे जो लगता है कि मुझे जो बॉडी वेट चाहिए तीसरे हफ्ते में, वो मैं अच्छे से अचीव कर ले जाऊंगा, उसमें मुझे कहीं पे प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। ये इंशाल्लाह मैं ऐसा कर ले जाऊं, ये जब तीसरा हफ्ता ख़त्म हो। तो बस यार, आज की इस वीडियो में इतना ही। मैं हूं हुसैन अली खान, आप देख रहे थे द ब्रो पोल्ट्री। थैंक यू फॉर वॉचिंग द ब्रो पोल्ट्री।